अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय पंजाबी किचन। आज की रेसिपी में हम तैयार करेंगे ज़रदा चावल, जो कि बहुत ही मज़े के बनते हैं। आप लोग भी इसे ज़रूर घर में ट्राई करें। ज़रदा चावल बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है? 1.5 कप हमारे पास बासमती राइस है, जो कि हमने 20 मिनट पहले भिगो के रखी है। 1 कप हमारे पास चीनी है, 1 कप ही हमारे पास घी है, थोड़ा सा हमारे पास कटा हुआ नारियल है, थोड़ी सी किशमिश है, 5 सब्ज़ इलायची है, ज़रदा कलर है और 1 टीस्पून हमारे पास नमक है। इन सब चीज़ों से हम ज़रदा चावल तैयार करेंगे, जो कि बहुत ही मज़े के बनते हैं। आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो कमेंट्स करके ज़रूर बताया करें और वीडियो को ज़रूर लाइक किया करें। अब सबसे पहले हमने एक बर्तन में पानी रख लिया था, जो कि गर्म हो चुका है चावल बॉईल करने के लिए। अब हम इसमें चावल ऐड कर देंगे। चावलों को हमने 20 मिनट के लिए पहले भिगो के रख लिया था। चावल भिगोने से अच्छे तरीके से चावल बन जाते हैं और खिले खिले बनते हैं। अब साथ ही हम इसमें ज़रदा कलर ऐड कर देंगे और 1 टीस्पून हमें इसमें नमक ऐड कर देंगे। कलर आप अपनी मर्ज़ी से भी इसमें ऐड कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। अब ऊपर से हम कवर कर देंगे। बॉयल आने तक हम इंतज़ार करेंगे। चावलों में उबाल आ चुका है। अब हम इसको ऊपर से खुला ही रख के पकाएंगे। आप लोग भी इसे ज़रूर घर में ट्राई करें। बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही मज़े के बनने वाली रेसिपी है। आप लोग मेरी रेसिपी को ज़रूर देखा करें। आप लोगों को पसंद आए तो इसमें ज़रूर कमेंट्स किया करें और लाइक भी ज़रूर किया करें। चावल हमारे 90% तक गल चुके हैं। 20 मिनट हमने इसलिए पहले भिगो के रखे थे ताकि चावल जल्दी पक जाएं और जल्दी ये हो जाएं, और 90% तक पक चुके हैं और 20 मिनट जो है ना हम इसे दम में पकाएंगे। अब हम इसका पानी निकाल लेते हैं। एक हमने पैन ले लिया जिसमें हमने ना चाशनी बनाने के लिए 1 गिलास पानी ऐड कर दिया। साथ ही हम इसमें 1 कप चीनी ऐड कर देंगे। ठंडे पानी में ही ऐड कर दिया हम। साथ ही हम इसमें एक कप घी ऐड कर देंगे। बिल्कुल मीडियम लो आंच पे हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चाशनी तैयार कर लेंगे इसकी। बिल्कुल मीडियम लो पे हम तैयार करेंगे और ऊपर से खुला रख के ही तैयार करेंगे। आप लोग भी ज़रूर घर में एक दफ़ा ट्राई करें। बहुत ही मज़े के ज़रदा चावल बनते हैं और बिल्कुल देग जैसे बनते हैं। आप लोग भी ज़रूर इसे घर में ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो इसे कमेंट्स करके ज़रूर बताया करें और लाइक भी ज़रूर करें। मेरा इंस्टाग्राम पेज भी बना हुआ है मेरे यूट्यूब चैनल के नाम से, उसे भी फॉलो कर लें। चाशनी को हमने 8 से 10 मिनट के लिए पका लिया। चाशनी हमारी तैयार होगी। अब हम इसमें सब्ज़ इलायची ऐड कर देंगे। 5 सब्ज़ इलायची है मेरे पास, वो हम खोल के इनको इसमें ऐड कर देंगे। आप लोग चाहे तो बंद भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर खोल के ऐड करेंगे तो खुशबू अच्छी आएगी।
चाशनी को हमने अच्छे से पका लिया और पका के हमने तैयार कर लिया। अब हम इसमें कटा हुआ नारियल ऐड कर देंगे, जिसको हमने काट के पानी में रखा हुआ था। साथ ही हम किशमिश इसमें ऐड कर लेंगे, उसको भी हमने पानी में भिगो के रखा हुआ था। अब हम इसमें चावल ऐड कर लेते हैं। चावल देखिए माशाल्लाह हमारे बिल्कुल इतने अच्छे चावल तैयार हुए हैं और 90% हमने इसमें किया और 20 मिनट हम इसमें दम में इसको तैयार करेंगे। बिल्कुल नरम हाथों से हमें इसको मिक्स करेंगे। अब बिल्कुल लो आंच पे हम इसे 10 मिनट के दम पे रखेंगे और फिर आपको बाद में हम दिखाएंगे। दम दिए हुए हमें 5 से 7 मिनट हो चुके हैं। अब हम इनको चेक कर लेते हैं। माशाल्लाह चावल हमारे बहुत ही अच्छे तैयार हुए हैं। आप लोग भी इसे ज़रूर घर में ट्राई एक दफ़ा करें। आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे ज़रूर लाइक करें और ज़रूर कमेंट्स करके बताया करें मुझे कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी है। और मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और मेरा इंस्टाग्राम पेज भी मेरे यूट्यूब के पेज के नाम से बना हुआ है और मेरी फेसबुक भी बनी हुई है, उस पर भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं।